हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे जुमले बोले जाते हैं जिनमें अल्लाह रबुल्जत की तोहन है बहुत सारे ऐसे जुमले हैं जिनमें कुरान सुन्नत की तोहन है रसूल सल्लाम की तोह है और मैं एक एक करके आप हजरा की खिदमत में अर्ज करूँगा ये दुआ करते हुए कि अल्लाह तमारी हिफाजत फरमाए अब देखिए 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 बहुत दफा ऐसा होता है कि कोई शरीयत की बात करता है दीन की बात, करता है。बात करता, है। करता है तो आपने एक जुमला सुना, सुना होगा अपनी शरीयत अपने पास रखो बोलिए कभी जिंदगी में ये जुमला सुना है नहीं सुना अपनी शरीयत, शरीयत अपने पास, रग। पास रग। क्या, मतलब? क्या, मतलब? क्या, मतलब? क्या मतलब? कहने वाले ने तो बड़ी आसानी ऐसी जुमला कह दिया शरीयत, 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 मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ ये जो शरीयत जिसको हम कहते हैं वो मेरी है आप में से किसी बंदे की है या वो शरीयत अल्लाह का, का कानून है शरीयत पर अमल न करना अलग बात है फिस्क है गुनाह है कुफर नहीं है लेकिन शरीयत की बात को मामूली समझते हुए हकीर समझते हुए उसकी तोहीन करते हुए ये कहना कि अपनी शरीयत आपे एक कोल रखो ये कले में कुफर है अहले इल्म ने वो आ, वो अमूमी रोजमर्रा की जिंदगी में बोल बोले जाने वाले कलेमात जिन्हें हम मामूली समझते हैं और दायरा इस्लाम से हमें खारिज कर देते हैं उनमें से पहला कलिमा है कलिमा अपनी शरीयत तो अपने पास रखो। फिर आपने यह जुमला भी सुना होगा भूख के अंदर कभी कभार आंतों से आवाज आती है बहुत सारे लोग कहते हैं जी। आंते कुल्हू अल्लाह अहद पढ़ रही है मुमकिन है कि ये जुमला आपने ना सुना हो उर्दू में इस्तेमाल होता है ये कोई कहता है कि आंते लाहौल पढ़ रही हैं लाहौल इल्ला बिल्ला कोई कहता है कि आंते पढ़ रही हैं मैं आपसे फैसला पूछना चाहता हूँ अल्लाह आहद कुरान मजीद की उन अजीम तरीन सूरतों में से एक है जिसका नाम सूरत है और सूरत तोहीद है छोटी छोटी सी चार आयात पर मुश्तम खालिसतन अगर किसी ने मुख्तसर वक़्त में तोहद को समझना हो पढ़े। ये जो पेट में मरोड़ है और पेट के अंदर गैस की शिकायत है इसको हम लाहौल कह रहे हैं इसको हम कुल अहद पढ़ना कह रहे हैं मुझे बताइए कि ये कुरानी मजीद की सूरत का मजाक है या नहीं है और कुल अहद के साथ कोई कहता है वला कुआ पढ़ रही है वला कुआ है क्या वसल्लम ने फरमाया मुझे अल्लाह ने अपने आरश के नीचे खजाने में से खास खजाने में से उम्मत के लिए जो तहफा दियातम है